हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग सभी दोस्तों को। उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। तो एक्चुअली क्या होता है ना, मंडे टू फ्राइडे आपका ऑफिस लाइफ होती है और उसमें लाइफ होती है रोबोटिक। सुबह उठो, काम पे कर जाओ, काम से जाने के बाद फिर शाम को काम ख़त्म करो, वापस आओ, सो जाओ, अगले दिन फिर यही। तो पाँचों दिन ना करीबन यही रूटीन होता है। तो आज सैटरडे है, सैटरडे को थोड़ा सा डिफरेंट होता है। मतलब छुट्टी होती है हम लोगों की मल्टीनेशनल कंपनी में। एक्चुअली मैं एक्सेंचर कंपनी में काम करता हूँ। तो एक्सेंचर में सैटरडे संडे ऑफ होता है। तो सैटरडे संडे को थोड़ा सा डिफरेंटली यूटिलाइज़ करेंगे। तो आज कैमरा लेके आया था मैं। वो कैमरा आई थिंक वो वीडियो लोगों को बहुत पसंद आ रही है। मे भी लोग उसको ख़रीदना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से वो लोग देखते हैं कि कहाँ पे कैसे रिव्यू अगर मिल जाए। तो 1 महीने से ऊपर हो चुका है उस कैमरे का। मैं कंप्लीट रिव्यू आज डालने वाला हूँ। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं दिन की। शुरुआत करेंगे हम आज ग्रीन टी से। तो सेहत पे थोड़ा सा ध्यान दिया जा रहा है भाई साहब। अगर पूरे भारत में किसी ने तरक्की की है ना, वो है सिर्फ ढाडी। मतलब हर 2 दिन पहले भी मैंने बनाई थी और आज फिर बनानी पड़ रही है। तो थोड़ी सी छोटी छोटी इतनी हो जाती है कि बस पूछो मत। तो दाढ़ी बना के फिर आपसे बात करते हैं। हाँ जी मित्रों, वेलकम बैक। कुछ तो बात है इस चेहरे में, दाढ़ी बनाने के बाद नहाने का भी नहीं पता लगता। एनीवे, मुद्दे पे आते हैं यार। तो एक तो ये है केसन कैमरा। आप मेरे ना नेल पेंट को इग्नोर करो, इसकी लंबी स्टोरी है, मैं बताऊंगा आपको। ये है केसन कैमरा। 1-1.5 महीना हो गया है इसका। मैं आज कंप्लीट ऑनेस्ट और जेन्युइन रिव्यू डालूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा है बहुत से लोग इस कैमरे को पसंद कर रहे हैं, क्योंकि ये कम रेट पे मिल रहा है और क्वालिटी जानना चाह रहे हैं। अगर कम रेट पे क्वालिटी अच्छी है तो पीपल वांट टू बाय दिस कैमरा। तो क्या ये आपकी उम्मीदों पे खरा उतरेगा? 1 महीना हो गया है इसके साथ मुझे दोस्तों। तो मैं अभी आपको फाइनल इसका रिव्यू दूंगा, जिससे देख के आपको समझ आ जाएगा कि लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। क्या पता लगे कि 6-7 हज़ार रुपये भी जो इस पर लगाओगे आप, वो भी पानी में ना जाए। हाँ जी, अब ये जो रिकॉर्डिंग हो रही है, ये हो रही है EV1। ये वाइट बैलेंसिंग के लिए होता है। तो मुझे लग रहा है कि आई थिंक ये बेटर है, 2 से तो ज़्यादा बेटर ये है। इसमें क्लैरिटी भी शायद ज़्यादा अच्छी आ रही होगी, अभी देखेंगे पता लगेगा। तो वही 1080 30 FPS पे सबसे बेटर परफॉर्म करता है ये, ठीक है। तो अभी दिखाता हूँ मैं आपको ये मैंने क्या किया था, किस कैमरे के साथ मैंने माइक को कैसे एडजस्ट किया है और ये कौन से वाला माइक है वो मैं अभी बताता हूँ आपको। अब जो होता है इसका EV वाइट बैलेंसिंग, वो मैंने 0 पे किया है। अब देखो उसमें क्या क्लैरिटी आ रही है। फ्रेम वही 1080 30 FPS और आवाज़ तो आप सुन ही पा रहे होंगे। वाइट बैलेंसिंग का भी देख लेते हैं क्या इसमें रोल है, क्योंकि आउटसाइड आप करोगे तो रेड अगर आ रहा है तो इट मीन्स की कुछ गड़बड़ है। लेकिन लेट्स सी, तीनों ऑप्शंस देखेंगे इसके। ये कैमरा चेक कर रहा हूँ क्या क्वालिटी आती है क्या कैसे। हाँ जी। वो जो टुकड़ी लाया था ना, हाँ टाइल, उसको बोला। अच्छा फ़ोन कर देता हूँ मैं उसको। हालांकि हमारा तो झगड़ा हो गया था उससे। तो कारण क्या था? कारण ये था, एक दिन आवे नहीं, मार आड़ा पड़ा, सारा सौदा खराब हो जाए। काम ठीक करे। काम ठीक है, काम में कोई कमी को नहीं। और रेट थोड़े पहला को ना बताओ और बाद में फिर मुंह पाड़ के बोले ना, फिर पहला वो होता है। पहला नहीं, पहला उसको साथ खोल पहला करता है। हाँ चल फिर मेरे को नंबर दे देता हूँ मैं अपना, एक बार बात कर लो उससे। हाँ। किस तरह के हैं, कड़े भी ऐसे हैं। एक बार मेरा फ़ोन लाइए, फ़ोन लिया या कागज़ पे लिख के दे दूँ अपने। हाँ हाँ, कागज़ पे लिख के दे दो। नाम दे दो। हाँ जाऊँ? चलो भाई चलते हैं। ये समोसे तो इसके हैं यार।
चलो भाई फाइनली हम लोग निकल पड़े हैं। तो हमें सबसे पहले लैपटॉप पिकअप करना है। मोटर ब्लॉगिंग देखते हैं कितना सक्सेसफुल है ये कैमरा। मेरे ख्याल से सक्सेसफुल तो है ही। आई टेस्टेड इट वाया वर्क फाइन। बस अब क्या करना है हम लोगों को, लैपटॉप उठाना है, समोसे लेने हैं, देन वी विल बी फाइन। चलो भाई रास्ते तो थोड़े ऐसे ही हैं, गलियों से होकर निकलना पड़ रहा है। और आई थिंक रिकॉर्डिंग सही आ रही होगी। मेरी गाना गाते हुए, भाई हमारी गाड़ी में तो गाना है नहीं, हम खुद ही गुनगुनिया लेते हैं। कभी कभार अच्छा लगता है भाई। ये गलियां और ये गलियों के खड्डे, भाई साहब ये ना हो तो ये हवाई जहाज बन जाए। ये खतरनाक है, ये खतरनाक था भाई। इसमें पूरी लंबी रेल लटका रखी थी और मैंने ध्यान नहीं दिया, टक्कर लगती भाई। कोई नहीं, टाइम थोड़ा कम है, बढ़ाते हैं, ज़्यादा क्लेश नहीं करते। अब फुल टू हवा चल रही है, फुल टू हवा चल रही है। अब देखते हैं कितना नॉइस कैंसलेशन साउंड है इसका। मेरे ख्याल से आज थोड़ा व्यू अच्छा आ रहा होगा, क्योंकि पहले क्या था, मैंने नीचे लटका दिया उसको और वो सिर्फ हैंडल कैप्चर कर पाया, रोड का व्यू तो कैप्चर ही नहीं कर पाया। आज मेरे ख्याल से सही कैप्चर कर रहा है। ट्रेन भी आ रही है भाई। तो सबसे पहले उठाते हैं समोसे फ्राई, उसके बाद फिर चलते हैं लैपटॉप लेने। मैंने पहले सुबह सोच रहा था आने के लिए, लेकिन उस टाइम मैं एक्चुअली नहाया नहीं है, सर में दर्द था, ऑफिस का भी टाइम शुरू हो रहा था। फिर मैं चलो छोड़ो यार, बाद में पीपल आर लुकिंग एट इट, एंजॉय कर रहे हैं सब। चलो भाई अब हम लोग यहाँ से लेते हैं टर्न। सबसे पहले जाएंगे समोसे। खड्डा ये तो जबरदस्त वाला। चलो भाई चलते रहो, चलती का नाम गाड़ी है, रुक जाना ही। यहीं पे खड़ी कर लेता हूँ भाई। फ्राइज है, आलू फ्राई जी, आलू पराठे फिंगर है खत्म। 6-7 तारीख बनाने वाला गाँव में। अरे समोसे कैसे दिए? 15 का एक दियो, 1 2 3 4 दे दे, 5 दे दे। 75 हो गया। गरम गरम दियो भाई, गरम तो है ही नहीं यार। हो गए 5। एक लाल और डाल दे यार, हरी डाल दे, हरी। या फिर 1 सेकंड रुक, लाल डाल दे, लाल
लाल डाल क्योंकि जाना नहीं तेरे जोड़ी हमने किया है जीवन अपना सा तेरी बेसलम चले। क्या हाल है साहिल? कुछ बनी बात उसकी? लैपटॉप हो गया कल देखे ना। हाँ यार कल देखा था। हो गया। कुछ स्पीड बढ़ी? हाँ 7 में तो आएगी स्पीड। आ जाएगी, काम चल जाएगा। चलो देख रही जरूरत तो नहीं बची है आपकी मुझे प्राइस अरे मिलेगा भाई। ये फिंगर है क्या? करियो हाफ प्लेट करियो, एक प्लेट कर दे यार थोड़ा आई होप का ना इसका व्यू अच्छा आ रहा हो यार। पहले तो मन का लग रही स्कूटी 50 की स्पीड में। नहीं भाई नहीं मुझे लग रहा है सर्विस मांग रही है, ये करवानी पड़ेगी दिन की सीधी इसकी सर्विस। ज़्यादा तेज चला रहा हूँ ना, घर घर आवाज़ आ रही है, तो जितनी इसकी लिमिट है उतना ही चलाता है। काम बहुत देख लीजिए, ये स्कूटी मैंने पापा के लिए ली थी, पापा ने तो चलाई नहीं। एक्चुअली उनका आई साइड विजन था ना, तो इस वजह से वो थोड़ा, और आज तक कभी साइकिल के अलावा चलाया ही नहीं, कुछ भी नहीं चलाया है। हाँ जी दोस्तों, तो फाइनली मैं बताता हूँ कि ये कैमरा कैसे बढ़िया तरीके से काम कर सकता है और फ़ायदा भी है या नहीं है। देखो ये कैमरा है, इसका साथ ये मैंने माइक अटैच कर रखा है, ये माइक आप देख ही पा रहे हो, ठीक है।
ये ऊपर का कवर ना मैं बाद में लेके आया था, वैसे ना भी लेके आओ, इस माइक के साथ ये काम चल जाएगा। ठीक है, अब करते हैं इसके कंक्लूजन की बात कि लेना चाहिए भाई या नहीं लेना चाहिए, पैसे वेस्ट तो नहीं जाएंगे आप लोगों के। कर लिया मैंने। तो ये कैमरा सबसे पहले अगर आप ये सोच रहे हो ना कि कमरे के अंदर मैं व्लॉगिंग इस कैमरे के साथ कर सकता है या नहीं कर सकता हूँ, ठीक है, कमरे के अंदर तो बिल्कुल नहीं यार, मैं रेकमेंड नहीं करूँगा। इससे बेटर क्वालिटी फ़ोन की आती है, क्योंकि अभी जो आप दिखा रहे हो, बना रहा हूँ ना, ये भी फ़ोन से ही बना रहा हूँ, तो फ़ोन से इससे बढ़िया अंदर इंडोर की, मतलब इंडोर अगर आप सोच रहे हो व्लॉगिंग करोगे तो पॉसिबल मेरे ख्याल से तो नहीं है। मोबाइल फ़ोन इससे ज़्यादा बेटर ऑप्शंस दे देता है, ठीक है। लेकिन ये कहाँ काम आता है और कहाँ बेस्ट परफॉर्म करता है, ये काम करता है बाहर, आउटसाइड। अगर आउटसाइड आपको ये परचेज करना है, व्लॉगिंग करनी है, मोटो व्लॉगिंग करनी है, कर सकता है, ये मोटो व्लॉगिंग भी कर सकता है। अभी मैं दिखाऊंगा आपको वीडियोस, कितनी क्लियर वॉइस थी और क्या दिक्कत हुई या क्या नहीं हुई, वो भी मैं दिखाऊंगा अभी आपको। तो ये आउटसाइड, आउटडोर के लिए व्लॉगिंग कर सकते हो, मोटो व्लॉगिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ एक चीज़ इसमें प्रॉब्लम थी, इसके साथ जो इनबिल्ट माइक आता था वो माइक मुझे बिल्कुल भी बेकार लगा और वो बिल्कुल भी रिस्पॉन्सिव अच्छा नहीं है। उसके साथ आप ना तो मोटो व्लॉगिंग कर सकते हो, व्लॉगिंग में भी ना एक्स्ट्रा साउंड बहुत कैप्चर करता है वो तो बिल्कुल ऑप्शन नहीं है। इसके अलावा मैं ये वाला जो एक माइक है, ये देखो, ये अमेज़ोन पे मुझे करीबन 400 रुपये का पड़ा है। इसके अंदर एक TRS अडोप्टर आया था प्लस माइक आया था, ये दो चीज़ आई थी। जो ये आप ये देख रहे हो, ये माइक बेसिकली TRS अडोप्टर के साथ है, TRS अडोप्टर के साथ है ये। और ये वाला माइक आप ख़रीद सकते हो। इस माइक का बेनिफिट क्या होगा, आप मोटो व्लॉगिंग कर सकते हो। मोटो व्लॉगिंग में क्या होता है कि आप अपने कॉलर पे इस माइक को अटैच कर सकते हो, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा साउंड ये कैप्चर नहीं करता है, आपकी वॉइस बिल्कुल बढ़िया तरीके से रिकॉर्ड कर सकता है। आपको और अलग से कोई तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली इस कैमरे के साथ सिर्फ ये इस मेरे ख्याल से 400 रुपये का आया है। मैं दिखा दूंगा आपको इसका स्क्रीनशॉट कि मैंने कितने का ख़रीदा है ये वाला। तो ये आप ख़रीद सकते हो। ये ऊपर का जो कवर है ये मैंने बाद में ख़रीदा है। आप ये कवर ना भी ख़रीदो ना, चल जाएगा, ये ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। तो भी आपकी नॉइज़ कैंसलेशन बहुत बढ़िया तरीके से करता है ये, ठीक है। तो ये आप ख़रीद सकते हो। इस माइक के साथ ये वाला कैमरा मोटो व्लॉगिंग के लिए परफेक्ट है, आप ले सकते हो, इसमें कोई दिक्कत। तो इसमें बेसिकली आप 1080-30 FPS पे रिकॉर्ड करो, बहुत बढ़िया है, ठीक है। मेमोरी कार्ड आपको अल्ट्रा वाला लेना पड़ेगा, तो बहुत बढ़िया क्वालिटी आती है, नहीं लोगे तो थोड़ा सा क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ होता है। सेकेंडली इसके अंदर अब ऑप्शन आ चुकी है विंड नॉइज़ रिडक्शंस की, तो लेटेस्ट मॉडल के साथ है वो, तो आप लेटेस्ट वाला ही लेना। तो इसमें विंड नॉइज़ कैंसलेशंस भी आ जाएगा आपका। एक्सटर्नल माइक, इंटरनल माइक ऑन ऑफ करने की ऑप्शन आ गई है इसके अंदर, तो वो भी एक प्लस पॉइंट है। तो कुल मिला के आप इसको ख़रीद सकते हो अगर आपको मोटो व्लॉगिंग करनी है। लेकिन उसके साथ आप ये 400 रुपये का कैमरा, ये माइक आता है, आप ये रेकमेंड है, आप ये लीजिए इसको। इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि मैं किसी और स्पेशल तामझाम करके आपको दिखाऊं कि ये एक्चुअली में इसकी परफॉर्मेंस क्या है, वो भी आप मेरे को कमेंट कर सकते हो कि आप हाँ इसको ऐसे वीडियो बनाएं, तो मैं देखना चाहता हूँ इसकी क्वालिटी क्या है, तो वो भी मैं कर सकता हूँ। आप कमेंट में मेंशन करेंगे कि आपको चाहिए कि ऐसे वीडियो, तो वो भी मैं इसके साथ करके दिखा सकता हूँ आपको, ठीक है। तो कंक्लूजन लास्ट में क्या बोलेंगे हम इसको, एक्सटर्नल आप यूज़ कर सकते हो बिंदास, कोई दिक्कत नहीं है, लाइट वेट है, छोटा सा है, इसको यूज़ करो, बाहर लेके जाओ, कोई दिक्कत नहीं है इसको। मोटो व्लॉगिंग बिल्कुल कर सकते हो आप इसको, बट आपको ये माइक ख़रीदना पड़ेगा और 400 रुपये एक्स्ट्रा लगाने पड़ेंगे बस, ठीक है। तो ये परफेक्टली काम करता है भाई, और साउंड बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है साउंड। इस माइक के साथ मेरे को ना इसके साउंड की कोई दिक्कत नहीं हुई है, ठीक है दोस्तों। चलो, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है या कुछ और आप इसमें चाह रहे हो तो वो भी आप मेरे को बता सकते हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना दोस्तों, और थैंक यू सो मच।